कई कस्टमर ने बोला है कि जो कीबोर्ड होता है लैपटॉप या डेस्कटॉप में एक्सटर्नल कीबोर्ड मतलब यूएसबी कीबोर्ड, तो यूएसबी कीबोर्ड में सही कौन सा है और कैसा लेना चाहिए और कैसा क्वालिटी में लेना चाहिए, इसका एक वीडियो बनाने को कहा था। तो आज ही उस वीडियो में आज बनाएंगे और आप लोगों के लिए ही, तो पूरा डिटेल्स आप शुरू से लास्ट तक देखिए। तो आज जो वीडियो में आप लोगों को बनाना जा रहा हूँ तो वो है एक कीबोर्ड है, वो थोड़ा सा महंगा है लेकिन बढ़िया कीबोर्ड है। ठीक है, जो कीबोर्ड ये परचेस किया है, यूज़ किया है जो कस्टमर ने, तो वो कहेगा हाँ बढ़िया कीबोर्ड है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये परचेस कर सकते हैं। थोड़ा सा महंगा है लेकिन परचेस कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगा। तो चलो उसका कीबोर्ड का नाम पहले बता देते हैं। तो उसका जो कीबोर्ड का नाम है आईबॉल। ओके, इसका नाम एक ही है आईबॉल। तो जो आईबॉल का जो कस्टमर ने आईबॉल का कोई भी प्रोडक्ट, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट परचेस किया है, तो वो जानता है कि आईबॉल का क्वालिटी क्या है। ठीक है, बढ़िया क्वालिटी है। एक जो कस्टमर जानता है, पहले से कोई प्रोडक्ट यूज़ किया है, तो वो कस्टमर लोग सब जानता है कि आईबॉल का जो क्वालिटी है वो कैसा है। नॉर्मल तो ये तो खराब से नहीं होता है और होने से भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप इसका जो सर्विस सेंटर सब जगह पे मिल जाता है। ठीक है, ये जो कंपनी का ब्रांड है, बढ़िया ब्रांड है। तो इसको मैं अभी अनबॉक्सिंग करूँगा और कैसा इसका क्वालिटी है वो भी आज इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो चलो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और इसमें क्या क्या फीचर्स देता है वो भी आज इस वीडियो में दिखाएंगे। चलो तो देखिए, तो 900 का ये प्राइस है। तो नॉर्मली जो प्रिंट लिखा है उतना प्राइस नहीं है, ये आपको मार्केट से मिल जाएगा 500 से 600 के अंदर मिल जाता है। इसका जो रेटिंग पावर लगता है ये 5 वोल्ट लगता है और इसका मेगाहर्ट्ज़ जो 100 मेगाहर्ट्ज़ का है। ठीक है, और ये जो कीबोर्ड का मॉडल नंबर है, ये विनर का मॉडल है, वर्जन जो है 2.0 है। तो इसको मैं अभी अनबॉक्सिंग करूँगा। ठीक है, और एक बार चेक करूँगा जो स्विच का जो बटन है वो कितना फ्री है और स्मूथ काम करता है। तो चलो ये इसका कीबोर्ड, ये इसका कीबोर्ड है और क्वालिटी भी देखिए, ये देखिए कीबोर्ड। ठीक है, ये वायर जो है क्वालिटी बहुत बढ़िया क्वालिटी है, लो क्वालिटी का तो नहीं है। तो इसका जो बटन है टोटली स्मूथ कंडीशन का है, आप देख ही सकते हो, टोटली स्मूथ कंडीशन का है। ठीक है, और इसका जो गेट लुक है बहुत बढ़िया लुक है। इसका जो आईबॉल का जो आई होता है, देखिए यहाँ पे आई, और कीबोर्ड में भी आई दिया है, ये इसको रेड कलर में कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि लुक जो है बहुत बढ़िया लग रहा है कि आई की वजह से, एक कलर की वजह से। ठीक है, तो वही सेप जो है बढ़िया सेप है। और इसमें तो 3 लाइट दिया है, एक कैप्स लॉक का, ये नाम लॉक का, और एक है लाइट का, इंडिकेटर लाइट। ठीक है, ये आईबॉल का लोगो दिया है। अब मैं थोड़ा सा एक लैपटॉप में इनपुट करूँगा और चेक करूँगा कि कैसे आ रहा है। ओके, तो देखिए यहाँ पे भी लाइट जल रहा है। ठीक है, यहाँ पे लाइट ग्लो कर रहा है और जो बटन है पूरा स्मूथ बटन है, आप परचेस कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। ठीक है, तो वाचिंग करने के धन्यवाद, आपका दिन से हो जाए। हाय फ्रेंड्स, तो कई कस्टमर ने बोला है कि जो कीबोर्ड होता है लैपटॉप या डेस्कटॉप में एक्सटर्नल कीबोर्ड मतलब यूएसबी कीबोर्ड, तो यूएसबी कीबोर्ड में सही कौन सा है और कैसा लेना चाहिए और कैसा क्वालिटी में लेना चाहिए, इसका एक वीडियो बनाने को कहा था। तो आज ही उस वीडियो में आज बनाएंगे और आप लोगों के लिए ही, तो पूरा डिटेल्स आप शुरू से लास्ट तक देखिए। तो आज जो वीडियो में आप लोगों को बनाना जा रहा हूँ तो वो है एक कीबोर्ड है, वो थोड़ा सा महंगा है लेकिन बढ़िया कीबोर्ड है। ठीक है, जो कीबोर्ड ये परचेस किया है, यूज़ किया है जो कस्टमर ने, तो वो कहेगा हाँ बढ़िया कीबोर्ड है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है,
ये परचेस कर सकते हैं। थोड़ा सा महंगा है लेकिन परचेस कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगा। तो चलो उसका के कीबोर्ड का नाम पहले बता देते हैं। तो उसका जो कीबोर्ड का नाम है आईबॉल। ओके, इसका नाम एक ही है, आईबॉल। तो जो आईबॉल जो कस्टमर ने आईबॉल का कोई भी प्रोडक्ट, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट परचेस किया है, वो जानता है कि आईबॉल का क्वालिटी क्या है। ठीक है, बढ़िया क्वालिटी है। एक जो कस्टमर जानता है, पहले से कोई प्रोडक्ट यूज़ किया है, तो वो कस्टमर लोग सब जानता है कि आईबॉल का जो क्वालिटी है वो कैसा है। नॉर्मल तो ये तो खराब से नहीं होता है, और होने से भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप इसका जो सर्विस सेंटर सब जगह पे मिल जाता है। ठीक है, ये जो कंपनी का ब्रांड है, बढ़िया ब्रांड है। तो इसको मैं अभी अनबॉक्सिंग करूँगा और कैसा इसका क्वालिटी है वो भी आज इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो चलो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और इसमें क्या क्या फीचर्स देता है वो भी आज इस वीडियो में दिखाएंगे। चलो तो देखिए, तो 900 का ये प्राइस है। तो नॉर्मली जो पिन लिखा है उतना प्राइस नहीं है, ये आपको मार्केट से मिल जाएगा 500 से 600 के अंदर मिल जाता है। इसका जो रेटिंग पावर लगता है ये 5 वोल्ट लगता है, और इसका मेगाहर्ट्ज़ जो 100 मेगाहर्ट्ज़ का है। ठीक है, और ये जो कीबोर्ड का मॉडल नंबर है, ये विनर का मॉडल है, वर्जन जो है 2.0 है। तो इसको मैं अभी अनबॉक्सिंग करूँगा। ठीक है, और एक बार चेक करूँगा जो स्विच का जो बटन है वो कितना फ्री है और स्मूथ काम करता है। तो चलो ये इसका कीबोर्ड, ये इसका कीबोर्ड है, और क्वालिटी भी देखिए, ये देखिए कीबोर्ड। ठीक है, ये वायर जो है क्वालिटी बहुत बढ़िया क्वालिटी है, लो क्वालिटी का तो नहीं है। तो इसका जो बटन है टोटली स्मूथ कंडीशन का है, आप देख ही सकते हो, टोटली स्मूथ कंडीशन का है। ठीक है, और इसका जो गेट लुक है बहुत बढ़िया लुक है। इसका जो आईबॉल का जो आई होता है, देखिए यहाँ पे आई, और कीबोर्ड में भी आई दिया है, ये इसको रेड कलर में कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि लुक जो है बहुत बढ़िया लग रहा है कि आई की वजह से, एक कलर की वजह से। ठीक है, तो वही शेप जो है बढ़िया शेप है। और इसमें तो 3 लाइट दिया है, एक कैप्स लॉक का, ये नाम लॉक का, और एक है लाइट का, इंडिकेटर लाइट। ठीक है, ये आईबॉल का लोगो दिया है। अब मैं थोड़ा सा एक लैपटॉप में इनपुट करूँगा और चेक करूँगा कि कैसे आ रहा है। ओके, तो देखिए यहाँ पे भी लाइट जल रहा है। ठीक है, यहाँ पे लाइट ग्लो कर रहा है, और जो बटन है पूरा स्मूथ बटन है, आप परचेस कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। ठीक है, तो वॉचिंग करने के धन्यवाद, आपका दिन से हो जाए।